जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सुबह का टाइम है। अभी भी सूरज निकला है और अभी भी एक पहली डॉब मार गिराई है। तो पहाड़ी एरिया ये देखें सारा, तो वहाँ पे बैठी थी। देखते हैं, आपको अभी ये दिखाते हैं जी। बिस्मिल्लाह अकबर। जी इस दरख्त से गिराई है, तो वो नीचे से गिराई थी। वो जो नीचे वाला दरख्त है 70 से 75 यार्ड है। मेरे पास रेंज फाइंडर नहीं है, लेकिन जो साइड फोकस है उससे मैंने अंदाज़ा लगाया। ऊपर से गिरी है यहाँ से, ये बल्कि ये पड़ी है सामने सामने। माशाल्लाह बड़ी डाव है, खूबसूरत। सूरज अभी भी निकला है, सुबह का टाइम है। इंशाल्लाह पहले बिस्मिल्लाह हो गई है। नेक्स्ट शॉट आपको दिखाते हैं जी। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमारे साथ शिकार पर माजिद भाई और ख़ादम भाई भी हैं। हमने स्पेशली इनको रावलपिंडी से इनवाइट किया है। और माजिद भाई के पास जो गन है हुबन K1 जो नया मॉडल है वो वाली भी है। तो बड़ा ज़बरदस्त यानी कि शिकार हुआ है। तो आगे आगे आप इंशाल्लाह देखेंगे माजिद भाई ने बड़ी ज़बरदस्त शॉटें ली हैं, वो भी दिखाते हैं। यहाँ पे जी पहली शॉट माजिद भाई की 68 यार्ड पे। दोस्तों माजिद भाई 88 यार्ड पे डव गिराने वाले हैं। एक तो हमने गिरा ली है, अभी देखते हैं ये कैसे गिरती है। माशाल्लाह जी लग गई है। दोनों रिसीव कर लिए। ले जी अभी एक और शॉट लेने वाले 117 यार्ड पे। तो दोस्तों अभी वो ऊपर गालबन आपको तार नज़र नहीं आ रही होगी, वो तार से हमने अभी एक हिट की है, वो आगे जाके गिर गई है। तो इंशाल्लाह रिसीव करते हैं। थोड़ी दूर गिरी है तो नज़र आ गई है। तो बड़ी ज़बरदस्त हिट हुई है, दो हिट हुई हैं। एक तो बहुत दूर जाके गिरी है, पहुंच से काफ़ी दूर हो गई है। एक नज़दीकी गिरी है, इंशाल्लाह गिरा। बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। ये दोस्तों अभी एक और मार गिराई है।
मैंने तो चेस्ट पे मारी है, लेकिन शायद स्कोप थोड़ी ऊपर मार रही थी। तकरीबन 40 यार्ड की रेंज में था, तो थोड़ा सा ऊपर मारती है फिर। तो रिसीव करती हैं जी, ये नीचे गिर गई है। यहाँ से गिराई है जी ऊपर से। हेड नहीं बल्कि इसको लगी है, सही लगी है। दोस्तों ये शॉट सैफ बनी ली है अपनी गन से और बड़ी ज़बरदस्त हिट हुई है। लगी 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 लगी। तो दोस्तों शिकार के दी एंड करते हैं। अभी एक मार गिराई लास्ट हमने। तो हम तकरीबन 3 दिन लेट हो गए हैं। तो तकरीबन काफ़ी रशियन डव जो है ना आके चली भी गई हैं यहाँ से। तो ये दूसरी वीडियो है। इससे पहले मैंने एक अब अपलोड कर भी दी है, तो उसमें भी काफ़ी अच्छी यानी कि शॉटें लगी हैं। तो ये अभी एक जो मारी ये भी रिसीव कर ली है। तो इंशाल्लाह देखते हैं कल तक अगर कोई और होती हैं तो इंशाल्लाह आपको और भी बेहतरीन अच्छी अच्छी वीडियो दिखाएंगे। तब तक के लिए इजाज़त चाहते हैं जी। अल्लाह हाफ़िज़।